बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरे नाज़रीन कराम, उम्मीद करता हूँ आप सब खैर वाफियत से होंगे। अल्लाह पाक आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान के अंदर रखे। जैसा कि आप जानते हैं, मैं रोज़ की एक रेमेडी के ऊपर बात करता हूँ, रोज़ एक किसी न किसी एक डिज़ीज़ पे बात करता हूँ। मेरा मकसद है होम्योपैथिक को प्रमोट करना, होम्योपैथिक को ऊपर लेके जाना। ठीक है, तो जैसा कि कल मैंने एलर्जी के हवाले से एक वीडियो बनाई थी, तो आज इसी तरीके से एक मैं टॉपिक पे बात करूँगा। आज है तो एलर्जी का टॉपिक, लेकिन वो कैसा एलर्जी है वो आपको ये बताना जा रहा हूँ। आजकल आपको पता है जैसा कि मौसम चेंज होने लगा है, मौसम के साथ साथ काफ़ी ऐसे पेशेंट आ रहे हैं जिनको ज़ुकाम हो रहा है, काफ़ी ऐसे पेशेंट आ रहे हैं जिनको खांसी है, बुखार है, सर में दर्द है, और ऐसा ज़ुकाम है कि नाकों से पानी ऐसे बहता है कि जैसे कोई ट्यूटी चला दी हो। ठीक है, आँखों से पानी ऐसे बहता है कि जैसे कोई ट्यूटी चला दी हो, ऐसे पानी बह रहा है आँखों से। मेरे पास अगले दिन एक पेशेंट आया, कहने लगा डॉक्टर साहब मुझे जो है ना ज़ुकाम हो गया है। तो मैंने बोला कोई बात नहीं। मैंने उनको होम्योपैथिक की एक मेडिसिन इस्तेमाल कराई है, एकोनाइट, क्योंकि हम सबसे पहले एकोनाइट को देखते हैं। एकोनाइट मैंने उनको इस्तेमाल करवाई। एकोनाइट देने से मैंने तकरीबन 5 या 3 मिनट मैंने इंतज़ार किया, तो लेकिन उससे फ़ायदा नहीं मिला। ठीक है, मैं उनके साथ गपशप लगाई, गपशप लगाते लगाते उनके घर का हाल चाल पूछा, तो एकोनाइट ने थोड़ा सा हल्का सा उसने ना फ़र्क दिया, और उसके बाद फिर से स्टार्ट हो गया। फिर मैंने उनको क्या चीज़ इस्तेमाल कराया, दूसरी मैंने होम्योपैथी की मेडिसिन बेलाडोना इस्तेमाल कराई। बेलाडोना इस्तेमाल कराने से थोड़ा सा फिर से मैंने वेट किया, लेकिन उससे भी यही हुआ कि थोड़ी देर तो ठीक रहा। ठीक है, अपना फिर उसके बाद शुरू हो गया। फिर मैंने होम्योपैथी की मेडिसिन इलियम सीपा, आप जानते हैं जैसे कि इलियम सीपा इस्तेमाल करवाई, क्योंकि उनके नाक से पानी बह रहा था। जब नाक से पानी बहता हो वहाँ पे हम इलियम सिपा 200 के अंदर इस्तेमाल कराते हैं। तो मैंने इलियम सिपा इस्तेमाल कराई। इलियम सिपा से ये हुआ है कि नाक का जो बंद था, बाज़ बंदे को बंद हो जाता है। ठीक है, जो पानी बह रहा था ना, तो उनका पानी हल्का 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 हो गया। ठीक है, यानी कि बंद होना स्टार्ट हो गया। फिर मैंने थोड़ा सा वेट किया, वेट करने के बाद मज़ा नहीं आया। फिर मैंने उन पेशेंट से पूछा, हाँ जी सुनाइए, आप अपना थोड़ा सा बताएं कैसा है, क्या क्या फ़ील कर रहे हैं आप। फिर उन्होंने मुझे बताया कि डॉक्टर साहब मज़ा नहीं आ रहा। मैंने फिर होम्योपैथिक की मेडिसिन यूफ्रेज़िया 200 के अंदर मैंने ये वाले यूफ्रेज़िया 200 के मैंने इस्तेमाल कराई, क्योंकि उन्होंने बताया, दोबारा मुझे बताया कि डॉक्टर साहब मेरे सर में भी पेन होना शुरू हो गया है, मेरे आँखों में से भी पानी आ रहा है, और मेरे नाक से भी पानी आ रहा है। तो मैंने उनको यूफ्रेज़िया होम्योपैथिक की मेडिसिन इस्तेमाल कराई, तो अल्हम्दुलिल्लाह 10 से 15 मिनट के अंदर अंदर उनको यूफ्रेज़िया ने अपना काम दिखाया कि मैं यूफ्रेज़िया होम्योपैथिक क्या चीज़ है, कि अगर आप सही अलामात के तहत अगर आप होम्योपैथिक की मेडिसिन इस्तेमाल कराएंगे तो यूफ्रेज़िया अपना काम दिखाती है। यूफ्रेज़िया की मैं आपको बता देता हूँ, मेन अलामात बता देता हूँ। यूफ्रेज़िया, इसको हम आम नाम इसका आई ब्राइट। इसका अहम इस्तेमाल पता है क्या है? अहम इस्तेमाल इसका ये है कि आँखों से पानी आना, नज़ला, ज़ुकाम, सर दर्द, इसका ये है। ठीक है, ये इसकी मेन अलामत है। इसके अलावा ख़ास अलामत आँखों से जलन के साथ पानी आना, नाक से पानी पतला शफाफ लगातार बहता है, आँखों से सुर्खी, रोशनी में बढ़ते सर दर्द, नज़ले के साथ सर दर्द होना। ठीक है, आँखों में दर्द होना, और इसके अलावा क्योंकि लाइट चली गई है, मैं इसको मुख्तसर सा करना चाहता हूँ। लाइट चली गई है तो इसको मैं मुख्तसर करना चाहता हूँ। यूफ्रेज़िया जो अपना काम दिखाती है, मैंने आपको 100 बात की एक बताना चाहता हूँ, 100 बात की एक बात बता देता हूँ आपको। यूफ्रेज़िया वहाँ पे काम करती है अगर आँखों से पानी आए, सर में दर्द हो और नाक से पानी आए।
अगर ये अलामात होंगी आप अपने पेशेंट को इस्तेमाल कराइएगा, इंशाल्लाह आपको पता चलेगा कि होम्योपैथिक वाकई कोई एक होम्योपैथिक की मेडिसिन है और इसका बहुत ही ज़बरदस्त रिज़ल्ट है। उम्मीद करूँगा आपको आज का टॉपिक पसंद आया होगा। अगर आपको आज का टॉपिक पसंद आया तो आपसे रिक्वेस्ट है मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।